हाय फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि इलाहाबाद उच्च न्यायालय के समीक्षा अधिकारी और कंप्यूटर सहायक भर्ती 2019 में जो विज्ञप्ति आई थी, जिसकी आप विज्ञापन संख्या आप मेरे मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं 2RO 2019 और 3CA 2019, जिसमें कुल रिक्तियां थी 147, समीक्षा अधिकारी की 132 और कंप्यूटर सहायक की 15 पद थे। तो आपको ये बता दूं कि इन्होंने हाई कोर्ट ने एक नोटिस जारी करके इस परीक्षा को पोस्टपोन किया है। आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल स्क्रीन पर, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ये इलाहाबाद हाई कोर्ट की एग्ज़ाम के संबंधित एक नोटिस जारी करके, और आप एडवर्टाइजमेंट नंबर भी आप देख सकते हैं इसमें नोटिस में 26/9/2009 के नोटिस है, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर है। और इसमें आप पढ़ सकते हैं, इट इज़ हेयर बाय इन्फॉर्म टू ऑल कंसर्न दैट द स्टेज सेकेंड एग्जामिनेशन कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट ऑफ रिव्यू ऑफिसर रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन 2019, और ये एडवर्टाइजमेंट नंबर दिया हुआ है। एंड सेकेंड स्टेज एग्जामिनेशन कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट ऑफ कंप्यूटर असिस्टेंट रिक्रूटमेंट एग्जामिनेशन 2019, और इसका भी एडवर्टाइजमेंट नंबर दिया हुआ है। शेड्यूल टू बी हेल्ड ऑन 29/7/2020 हैज़ बीन पोस्टपोन। यानी कि दोस्तों ये बता रहा है कि जो 29 जुलाई 2020 को इलाहाबाद हाई कोर्ट की समीक्षा अधिकारी और कंप्यूटर सहायक की परीक्षा कि सेकेंड स्टेज टाइपिंग टेस्ट होना था, अब वो पोस्टपोन कर दी गई है। कारण तो इसमें नहीं दिखाया है, लेकिन नेक्स्ट शेड्यूल ऑफ एबव सेड एग्जामिनेशन शैल बी नोटिफाइड इन ड्यू कोर्स। यानी कि अगर इस एग्जामिनेशन की जो नेक्स्ट शेड्यूल जारी होगी, आपको नोटिस जारी करके बताया जाएगा। तो दोस्तों एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बताई। तो दोस्तों ये एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ थी जो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश किया हूँ। तो मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा, तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू वेरी मच।